ये पानी का जहाज टाइटैनिक का भी बाप है, जो 20 मंजिला इमारत जितना ऊंचा है। ये आज तक दुनिया का सबसे बड़ा क्रूज शिप है, जिसका नाम है आइकॉन ऑफ द सीज, जिसे जनवरी 2024 में ही लॉन्च किया गया है। आखिर इतने बड़े जहाज को किस देश ने बनाया है और इसमें एक इंसान का कितना किराया लगता होगा, चलिए जानते हैं। दोस्तों, आइकॉन ऑफ द सीज जहाज टाइटैनिक जहाज से 5 गुना बड़ा है और भारी है। जहां टाइटैनिक का वजन 50,000 टन था, वही आइकॉन ऑफ द सीज का कुल वजन 2,50,000 टन है। और ये जहाज 362 मीटर लंबा है और इसकी चौड़ाई 42 मीटर है। दुनिया के सबसे बड़े जहाज को फिनलैंड की एक कंपनी द्वारा बनाया गया है, जिसका नाम है रॉयल कैरेबियन। और इसमें दिन के हिसाब से नहीं बल्कि हफ्ते के हिसाब से यात्रा की जाती है और इसमें एक हफ्ते सफर करने का किराया 61 लाख